हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू चैनल सेनावर्ती अपडेट। तो गाइस, आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपके असम राइफल की जो भर्तियाँ चल रही है फिजिकल बहुत ही अच्छी चल रही होंगी, आपकी तैयारियाँ ये सब। तो गाइस, आज आपके बीच में नया वीडियो लेकर आया हूँ जो कि क्लर्क के रिलेट है। बहुत सारे कैंडिडेट का मैसेज आ रहा है ग्रुप में और बहुत सारे पर्सनली मैसेज भी आ रहे हैं कि वहाँ पे सर कैसा टाइपिंग चल रहा है, ऐसा फिजिकल चल रहा है। ठीक है, तो गाइस एक हमारे जो कैंडिडेट थे हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, ठीक है, शायन देवनाथ उनका नाम है, बंगाल से हैं वो आप लोगों को बताएंगे। कॉल पे हमसे जुड़े हुए थे, उनका ट्रेड क्वालिफाई हो गया है क्लर्क का। ठीक है, और क्लर्क का ट्रेड पास कर चुके हैं गाइस, सुनिएगा ये चीज़। और उनको हमारे वीडियो से बहुत ही हेल्प मिली जो कि हमने बताया था उनको सॉफ्टवेयर। ठीक है, और मैं वो वीडियो डाल भी चुका हूँ सॉफ्टवेयर का, कौन सा सॉफ्टवेयर वहाँ पे अपडेट है और कौन सा सॉफ्टवेयर पे आपकी टाइपिंग ली जा रही है, कैसे ली जा रही है। ठीक है गाइस, तो मैं और टू जेड में इससे पहले भी मैं दे चुका हूँ और इसमें भी आप लोग का डाउट मैं क्लियर करना चाहूँगा गाइस। तो आप लोग वीडियो का एकदम स्किप नहीं कीजिएगा और कॉल के थ्रू फ़ोन किए थे उसके थ्रू हम आपको शेयर करेंगे, रिकॉर्डिंग के थ्रू शेयर करेंगे कि वहाँ पे जो थी क्लर्क की फिजिकल टाइपिंग कैसे ली गई। तो चलते हैं गाइस आगे की तरफ। हाँ जी, तो अब ये बता दिया, आप बंगाल से थे ना? हाँ, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। हाँ, और कल आपकी थी या फिजिकल? मेरी 21 को थी, 21 को, हाँ, 21। 21। 21 को। तो ये बता दीजिए, वहाँ का जो ग्राउंड है वहाँ का कैसा ग्राउंड है, ज़्यादा अप डाउन है या फिर? तो देखिए, ग्राउंड तो भाई अप डाउन है ही, और एक बात है, वो सर लोग भी बोल रहे थे जिसने प्रैक्टिस की ना घर में 1 महीने भी, वो निकल जाएगा। बस दौड़ मत छोड़ना, अच्छा जो अच्छा। कुछ भी हो जाए ना, दौड़ अच्छा। मत छोड़ना, चलते रहना है, बस निकल जाओगे। आपके घर मोटा पे? मोटा आदमी भी निकल गया। अच्छा अच्छा, आपके घर पे कितनी आती थी रनिंग में स्पीड और मेरा तो टाइमिंग? रनिंग घर में एकदम 24, ना 24 ना, मेरा लास्ट जब मैं गया था मैं 22, 23, 23.5 में गया था। अच्छा, 23.5 मानिए, 23 आता था आपकी ना? 5 हाँ हाँ किलोमीटर। हाँ हाँ हाँ, 5 अच्छा अच्छा। किलोमीटर। और ये टाइपिंग स्पीड स्पीड कितनी आती थी आपकी? 46, 45 आती थी, 45 प्लस आती थी। 45 घर में। और वहाँ पे हाँ, कितना आया था आपकी? मेरा 42 आया था वहाँ पे। 42 आया था। ऐसा कुछ नहीं है ना 42। कि वहाँ पे 16-17 वर्ड गलत होने के बाद 10 वर्ड आगे काट लिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है ना ना? ना ना ना, ऐसा कुछ नहीं है। उनको सिर्फ 350 वर्ड ठीक चाहिए, मगर मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि गलती मत करो। गलती करोगे तो स्पीड भी घटेगा, बस ऐसा ही। अच्छा अच्छा। और ये सॉफ्टवेयर जो बताया था मैंने वैसे ही आया था या फिर उससे अलग? हाँ, सेम सेम भाई, सेम सब कर रहा था भाई। आपने बहुत हेल्प कर दी भाई, सबकी, अच्छा अच्छा। मैक्सिमम लोगों की हेल्प कर दिया। हाँ, वेलकम वेलकम। तो ऐसा ही सॉफ्टवेयर आया था ना, आपके कहने का मतलब है? हाँ हाँ, सेम सेम वैसा ही सॉफ्टवेयर आया था। ओह, पैराग्राफ भी उसी सॉफ्टवेयर का ही था। वो उसी साढ़े सॉफ्टवेयर तीन का था? 300 हाँ, हाँ 300 पैराग्राफ था ना उसमें, तो उसी का ही था। अच्छा अच्छा। आपको कुछ याद है पैराग्राफ में जो आई थी आपकी? हाँ, मेरा याद है, मुझे कौन सा आया था। मुझे बजट वाला पैराग्राफ आया था, जो बजट था, और 2 डिजिट था उसमें, बस 2 ही डिजिट था, और बजट वाला पैराग्राफ था। और उसमें ज्यादा कैरेक्टर वेक्टर कम ये सब था ना कि ना नहीं? ना ना, ज्यादा कैरेक्टर नहीं, एकदम इजी पैराग्राफ था। सबको पूरा? ये ऐसा ही दे रहा है। हाँ, मैंने दूसरे दिन भी लड़के लोगों से बात किया, 22, 23, 24 का, हाँ तो जी हाँ जी। वो लोग भी बता रहे हैं ऐसे ही इजी पैराग्राफ दे रहा है। अच्छा अच्छा। और ये टाइपिंग मास्टर भी पैराग्राफ उसमें है ना? टाइपिंग मास्टर का तो अभी ज्यादा सामने नहीं आया, लेकिन उसके अंदर जो जो पैराग्राफ था वही आ रहा हाँ, है। उसमें जो सॉफ्टवेयर मैंने दिया ना उसमें टाइपिंग मास्टर का हाँ एक्चुअली हाँ, उसमें, पैराग्राफ है। हाँ तो हाँ। हाँ है, उसमें भी है थोड़ा। तो वो ओके। जो आ रहा है ना, वो पोर्टफोलियो वाला भी ज्यादा आ रहा है, शायद 1-2 दिन पहले का। अच्छा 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 अच्छा। तो अभी आपकी तो क्वालिफाई हो गई, आपकी रिटर्न कब है अभी? अब 15 को है सर। 15 अक्टूबर। 15 अक्टूबर। ओके ओके देवनाथ भाई, थैंक यू सो मच। मेरे चैनल से हाँ जुड़ने के आपका, लिए आपको बहुत अच्छा होगा। हाँ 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 ठीक है। भाई, भगवान ने लिख के रखा था आप हेल्प करोगे हमारी। ओके ओके ओके, थैंक यू सो मच ब्रो। ठीक है, तो आप भी ओके एग्जाम की तैयारी ओके। करो, ठीक है आप अभी? हाँ हाँ, जैसे अभी ओके। एग्जाम की तैयारी करेंगे। ओके ओके, भाई। बेस्ट ऑफ